अब हम देखते हैं हर्ट साउंड, यानी कि साउंड हर्ट में कैसे साउंड निकलता है। ठीक है, तो जैसे कि घर पे हम पानी भरे ना बाल्टी में, तो जब बाल्टी खाली होता है तो तब जब नल खोलते तो अलग साउंड करता है, और जब पानी भर जाता है तब दूसरा साउंड करता है। ठीक है, तो उसी तरह से हर्ट में भी टू साउंड निकलता है। ठीक है, फर्स्ट साउंड होता है हर्ट, पहले यहाँ लिख लेते हैं। ठीक है, हर्ट साउंड। हर्ट में भी साउंड कितने तरह का निकलता है? दो तरह का निकलता है। ठीक है, टू साउंड निकलता है, जिसमें से जो फर्स्ट साउंड मेरा होता है, फर्स्ट साउंड SOUND साउंड जो होता है वो होता है लब। ठीक है, LUBB लब। ठीक है, और सेकंड जो साउंड होता है वो होता है डब, लब और डब। तो दो साउंड निकलता है हर्ट में, लब और डब निकलता है। ठीक है, लब डब। तो इस तरह से दो साउंड जो होता है, ये दोनों साउंड कब निकलता है, तो इसको पहले हम डायग्राम से समझते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम हर्ट का बस सिंपल डायग्राम बनाते हैं। तो यहाँ पर होता है कौन सा वॉल्व, पहले तो ये चैम्बर्स हो गया मेरा। ठीक है, ये राइट ऑरिकल और ये लेफ्ट ऑरिकल, ये राइट वेंट्रिकल और ये लेफ्ट वेंट्रिकल। ठीक है, तो एक वाल्व लगा होता है मेरे इस साइड और एक वाल्व लगा होता है मेरा इस साइड। ठीक है, तो ये वाला वाल्व का नाम क्या था, इस वाले वाल्व का नाम क्या था, पुल्मोनरी ट्राइकस्पिड वाल्व। ठीक है, ये वाल्व का नाम क्या है, ट्राइकस्पिड वाल्व, और इस वाले वाल्व का नाम क्या है, बाइकस्पिड वाल्व। ठीक है, और इस उसी तरह पुल्मोनरी आर्टरी में भी लगा होता है वाल्व, और ऑर्टा में भी लगा होता है वाल्व। ठीक है, तो ये वाले वाल्व को हम लोग क्या बोलते हैं, पुल्मोनरी सेमील्यूनर वाल्व। ये वाला वाल्व हो गया मेरा पुल्मोनरी सेमील्यूनर वाल्व। ठीक है, और ये वाला वाल्व हो गया मेरा ऑर्टिक सेमील्यूनर वाल्व। क्यों? क्योंकि यह कहाँ लगा हुआ है, ऑर्टा में। ठीक है, तो ऑर्टा में लगा है तो क्या हो गया, ऑर्टिक सेमील्यूनर वाल्व, ऑर्टिक सेमील्यूनर वाल्व। ठीक है, तो इस तरह से चार वाल्व हो गया मेरा, ट्राइकस्पिड, बाइकस्पिड, ऑर्टिक और पुल्मोनरी सेमील्यूनर वाल्व। ठीक है, तो अब बात करते हैं कि हर्ट का साउंड कैसे निकलता है। तो पहला साउंड कब निकलता वो देखते हैं पहले। ठीक है, तो इधर से ये पुल्मोनरी वेन जो होगा वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड किस में देता है, लेफ्ट ऑरिकल में, और सुपीरियर वेना कावा और इन्फीरियर वेना कावा जो है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किस में देता है, राइट ऑरिकल में देता है। ठीक है, तो राइट ऑरिकल से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है राइट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट ऑरिकल से ब्लड जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में। ठीक है, तो जब ब्लड मेरा नीचे की तरफ जाता है वेंट्रिकल में, तब मेरा वेंट्रिकल जो वो रिलैक्स रहता है, यानी कि फैला हुआ होता है। ठीक है, जैसे ही इन दोनों में ब्लड जाएगा, अब मेरा वेंट्रिकल सिकुड़ेगा, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन होगा। ठीक है, तो जब सिकुड़ेगा तो ब्लड जो होगा वो जाएगा कहाँ, पुल्मोनरी आर्टरी में, और ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा ऑर्टा में। ठीक है, तो यहाँ पर वाल्व का हम इंपॉर्टेंस बताए थे ना, क्या, क्योंकि जब ये मेरा वेंट्रिकल सिकुड़ेगा तो चांसेस है कि ब्लड जो है वो ऊपर चला जाएगा। ठीक है, इसी कारण यहाँ पे वाल्व लगाया गया है, इस साइड ट्राइकस्पिड और उस साइड बाइकस्पिड वाल्व। ठीक है,
ताकि ब्लड जो है वो मेरा ऊपर नहीं चला जाए, ठीक है। तो जब वेंट्रिकल्स ब्लड ऊपर पुल्मोनरी आर्टरी और ऑर्टा में जाता है, तब दोनों वाल्व जो होगा वो मेरा क्लोज हो जाता है। क्यों क्लोज हो जाता है? ताकि ब्लड जो है वो ऊपर नहीं चला जाए। यही कारण है कि ये दोनों क्या होता है, जब मेरा वेंट्रिकल सिकुड़ेगा तो ये दोनों क्या हो जाएगा, चिपक जाएगा, ठीक है। सपोज दैट कोई दो आदमी को एक साइड इधर बैठाया हुआ है और एक इधर बैठाया हुआ है, ठीक है, तो बीच में गैप होगा और बस दोनों को अगर पकड़ के अगर हम सिकुड़ाएंगे तो बीच में क्या होगा, गैप खत्म हो जाएगा, ठीक है, यानी दोनों चिपक जाएगा। तो उसी तरह से यहाँ पे भी अभी क्या है, जब ये वाल्व ओपन है, ठीक है, बस क्योंकि मेरा वेंट्रिकल्स रिलैक्स है, ठीक है, जैसे ही वेंट्रिकल सिकुड़ेगा तो ये दोनों एक दूसरे को क्लोज आएगा और वाल्व जो है मेरा क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही ये दोनों वाल्व मेरा क्लोज होगा, जब वेंट्रिकल सिकुड़ता है, तो जैसे ही मेरा ट्राइकस्पिड वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व क्लोज होगा, वैसे ही हार्ट का फर्स्ट साउंड निकलता है लब, ठीक है। तो पहला साउंड क्या है, लब। लब कैसे निकलता है, ड्यूरिंग वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट, यानी जब मेरे वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, देन क्लोजर ऑफ, यानी क्लोज यानी बंद होना, क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व प्रोड्यूस फर्स्ट साउंड, ठीक है। तब मेरा फर्स्ट साउंड निकलता है लब, ठीक है। और ये जो लब साउंड निकलता है वो कैसे निकलता है, वेंट्रिकल्स के कॉन्ट्रैक्ट होने के वजह से, ठीक है। और ये लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए होता है, याद रखें, ठीक है। ये क्या होता है, लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए, यानी थोड़े लंबे समय के लिए होता है, ठीक है। और अब दूसरा आता है डब। डब कब निकलता है, डब साउंड कब निकलता है, देखिए, तो जैसे ही ब्लड मेरा ऊपर गया पुल्मोनरी आर्टरी में और इधर से गया मेरे ऑर्टा में गया, ठीक है, तो एक बार जब ब्लड ऊपर चला गया तो अब ये वेंट्रिकल्स क्या करेगा, रिलैक्स करेगा। तो जब ये रिलैक्स करेगा तो चांसेस है कि ब्लड जो है वापस से वो नीचे गिर जाएगा, ठीक है, क्या करेगा, वो बैकफ्लो कर जाएगा, यानी कि, ठीक है। तो इसी कारण यहाँ पर पुल्मोनरी सेमिलुनर वॉल्व और यहाँ पे ऑर्टिक सेमिलुनर वॉल्व लगा हुआ है। क्यों, ताकि ये ऐसे जब मेरा वेंट्रिकल्स रिलैक्स होगा तो वैसे ही ये दोनों वाल्व जो है वो क्लोज होगा, ताकि ब्लड जो है वापस से बैकफ्लो नहीं कर जाए। और तभी जब ये दोनों वाल्व क्लोज होगा तब मेरे हार्ट का सेकेंड साउंड निकलेगा डब, ठीक है। तो डब कब निकलता है, ड्यूरिंग वेंट्रिकल्स रिलैक्स, ठीक है। जब मेरा वेंट्रिकल्स रिलैक्स होगा तो क्लोजर ऑफ पुल्मोनरी सेमिलुनर वॉल्व एंड ऑर्टिक सेमिलुनर वाल्व, ठीक है, प्रोड्यूस सेकेंड साउंड, ठीक है। और ये शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए हो गए, मतलब तुरंत हो जाएगा डब। जैसे लब जो साउंड होता है वो लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए होता है, यानी कि जैसे लब, ठीक है, और डब जो होगा वो तुरंत होगा डब, तो ये शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होगा, ठीक है। ये क्या होगा, शॉर्ट ड्यूरेशन। ये हो गया। तो इस तरह से मेरा दोनों हार्ट का साउंड निकलता है। पहला साउंड लब निकलता है, दूसरा साउंड डब निकलता है, ठीक है। तो पहला साउंड लब निकला और दूसरा साउंड क्या निकला, डब। तो बस इतना हमको याद रखना है कि लब साउंड जो है वो ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड जब वाल्व क्लोज होता है तब निकलता है, और डब जो है वो जब मेरा ये ऑर्टिक सेमिलुनर वाल्व और पुल्मोनरी सेमिलुनर वाल्व क्लोज होता है तब निकलता है। और इसी तरह से हार्ट जो होगा वो साउंड प्रोड्यूस करेगा लब और डब, ठीक है।
तो इसका मतलब है कि वेंट्रिकल्स का यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट करना क्या है, नेसेसरी है, ठीक है। तो जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट कैसे करेगा, तो जब तक इसको मैसेज यानी कि इम्पल्स नहीं जाएगा तब तक ये कॉन्ट्रैक्शन नहीं कर सकता, ठीक है। तो वो जो इम्पल्स होता है वो ऐसे नोड देता है, वो ऐसे नोड राइट ऑरिकल में होता है, ठीक है, जिसका डिटेल आपको क्लास 11th में पढ़ना है। जब उसमें बायो पढ़ेंगे सर्कुलेशन, तो वहाँ पे आपको डिटेल में पढ़ना है कि ऐसे नोड, एवी नोड, ये सब। तो उसी तरह से हमारे हार्ट में ऐसे नोड होता है राइट ऑरिकल में, जिसको हमारे हार्ट का पेसमेकर बोला जाता है, ठीक है। पेसमेकर किसको बोलते हैं, ऐसे नोड को। क्यों बोलते हैं, क्योंकि वो खुद का अपना एक इम्पल्स क्रिएट करता है, ठीक है। तो उस इम्पल्स के वजह से वो ऐसे नोड एवी नोड को देता है, फिर वो एवी नोड जो होता है उससे भी पतले पतले ब्रांचेस निकलते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं पुर्किंजे फाइबर। वो क्या करता है, वेंट्रिकल्स के वॉल से अटैच होता है, तब वो इम्पल्स जनरेट करके देता है किसको, मतलब पास करके देता है वेंट्रिकल्स को, तब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करता है और रिलैक्स करता है, ठीक है। तो ऐसे नोड को हम लोग क्या बोलते हैं, बस इसको पॉइंट मार के, क्वेश्चन मार्क मार के बस लिख लेना है, ठीक है, कि ऐसे नोड को हम पेस मेकर बोलते हैं। ऐसे नोड को पेस मेकर कहा जाता है, ठीक है, पेस मेकर ऑफ हार्ट। ये यूजफुल हो सकता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनाने के लिए, ठीक है। तो बस इतना हमको याद रखना है, और पहले और बस इतना याद रखना है कि ट्राइकस्पिड वॉल्व और बाइकस्पिड वॉल्व जब क्लोज होता है तो लब निकलता है, और ये दोनों वॉल्व जब क्लोज होगा तो सेकेंड साउंड डब निकलेगा। तो इस तरह से हम देख लिए कि हार्ट का साउंड कैसे निकलता है। फिर इसके बाद हम लोग देखेंगे ब्लड प्रेशर।